हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका अपना समर खान। तो कतर का मौसम आज बहुत ही प्यारा है और बारिश हो रही है, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को कतर की बारिश दिखाएं। और ये पहली बारिश है 2022 की। तो कुछ इस तरह की बारिश होती है यहाँ पे, और जब बारिश होती है तो रोड भर जाती है। अभी हम कार से भी चलेंगे आप लोग को लेके। देखिए ये मेरे कुमार भाई हैं जो खाना लेने आए थे, और ये अब जा रहे हैं अपने घर। इनसे मिलवाते हैं आपको। हेलो कुमार भाई, how are you? Yeah, good. Good. Yeah. Today is weather Yeah. nice, हाँ? भाइयों, बरसात में गाड़ी बहुत सीधी चलानी चाहिए, ज़्यादा लेफ्ट राइट नहीं करना चाहिए और मिडिल लाइन पे चलना चाहिए। और कुछ बातों का ख्याल ये रखें कि टायर का प्रेशर चेक कर ले, वाइफर चालू है कि नहीं चालू है, और पानी है कि नहीं है वाइफर के लिए, और पीछे की लाइट जल रही है कि नहीं जलनी है, उसको चालू करके आप चलाएं अगर बारिश हो रही हो। देखिए यहाँ पे रोड पे चालू भी है, वो भी दिखा। तो ये देखिए तो आप देखिए कुछ इस तरह से लाइट चालू रहती है। ये देखिए भाइयों, ये सामने स्टेडियम है जहाँ पे फीफा गेम हुआ था। आप लोग को दिख रहा होगा, थोड़ा पास से दिखाते हैं आपको। ये देखिए Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. मुझे लग रहा है ये क्लियर हो गया है। ये देखिए आप, और मैं कार से कहीं गया था और मैं आ गया हूँ, थोड़ा रुका हुआ, मैंने सोचा आप लोग को दिखाऊं। तो ये देखिए कुछ इस तरह से रोड चल रहा है। ये देखिए कितना प्यारा मौसम है। ये देखिए इधर भी देखिए, फिर से बारिश हो रही है। लोग वहाँ पे देखिए कुछ लोग बैठे भी हैं, काम कर रहे हैं इधर। ये देखिए इधर भी बैठे हुए हैं। तो वैसे यहाँ पे काम चलता है लोगों का। कतर की बारिश दिखाई। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, और जितने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें। तो बस ये एक ऐसी वीडियो थी कि देखिए कतर में ही बारिश हो रही है और ये पहली बारिश है, तो यहाँ पे कैसा माहौल रहता है। ज़्यादातर लोग यहाँ पे कार पे ही चलते हैं। तो चलिए वीडियो बने रहिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।